ये राहुल या वाली तो ये पूरी नहीं 30 रुपए किलो है। 30 रुपए किलो वाह 2 3 4 अरे 3 किलो कम कांदा नहीं है भाई। थोड़ी देरी 100 रुपये लेनी हो तो वजन में 100 रुपये चलो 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 बच जाएगी 50 रुपये बोलो अरे चलो चलो गेरी तो नहीं है जवाब अरे 1 किलो नहीं देना